हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सारे लोग अच्छे होंगे। अच्छे होने भैया सभी भाइयों को सत श्री अकाल। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। तो आज निकल रहे हैं हम पूरनपुर से मौसी जी के घर पे, मतलब रूम पे आया हुआ था। उनके बाद मौसी जी के घर पे आया था, तो रूम वाला सामान मैंने सारा वगैरह पैक कर लिया है। तो मैं निकल रहा था घर की तरफ, तो सामान वगैरह लाते हैं। ये डॉगी देखो दूध पी रहा है, तो यहाँ से निकलते हैं अभी। ये देखो, ये देखो कहाँ जा रहा है। ये सब पीछे आ रहा है। फिर भी बनेगा नहीं है। राइडरों की लाइफ में ये झमेले बहुत होते हैं। वो तो है मैंने, बट बस एक और भी होगी। अच्छा किया मैंने फेंकी नहीं थी, वरना दिक्कत हो जाती। गाइस यार, रिसीवर खो गया कहीं। ये बहुत गलत हो गया। अच्छे से पूरी सेफ्टी नहीं लेके आया यार, ये गलत कर दिया मैंने। बे यार, गाइस यार सबसे बड़ी दिक्कत यही होगी कि वो ये देखो कहाँ पड़ी है। फाइनली मिल गई, मैं तो डर गया था यार। तो गाइस यार बच गए, मिल गया। यहाँ पे पड़ा हुआ था। या ऐसा हुआ था, मैंने निकाला तो शायद इधर गिर गया होगा, शायद ऐसा कुछ हुआ होगा, पता नहीं। आई थिंक मैं जल्दबाजी में निकालने के चक्कर में गड़बड़ हो गया था। अभी मुझे लग रहा था कि ये तो शायद, तो यहाँ से बस हेलमेट पहन के आगे पड़ेगा रोड, तो वहाँ तो पहुँचते हैं। तो गाइस फाइनली मिल गया यार, तो चलते हैं यहाँ से, निकलते हैं वो आगे। ओफो, एक तो इतना सामान है, एक चीज़ अब भूल गया, उसको पहनना भूल गया मैं। पहले चैन ही लगाऊं, हर बार थोड़ी गिर जाओगे। तो गाइस फाइनली आ गए हाईवे पे। तो अब यहाँ से निकलते हैं, तीसरा गुरुद्वारा पड़ा है। अब चलते हैं आराम से, अब कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे काफी दिक्कत हो रही थी, कभी रोड बहुत ज्यादा खराब था ना, इस वजह से काफी प्रॉब्लम हो रही थी। बरेली 72 किलोमीटर है। और फिर से हम दूसरे जंगल से निकलेंगे, ये दूसरा जंगल पड़ेगा यहाँ से। तो यहाँ से हम लोग निकलेंगे अंदर से। तो रोड जितने ज्यादातर रोड है ना यहाँ पे, जो अंदर अंदर के मतलब गांव वाले जो रोड है, और ये तो हम हाईवे मान लिया, हाईवे है। दूसरे अंदर वाले रोड है वो तो सब गांव के बंदर वगैरह है। यहाँ पे आगे मंदिर भी, बंदर के मतलब जंगल के अंदर मंदिर भी बना हुआ है। आगे आपको दिखाएंगे वो भी। ये देखो, ये बंदर काफी हैं। और मैं ग्लव्स नहीं पहन के चल रहा हूँ, ये
मेरी गलती है और मैं जल्दी वो भी मंगाने वाला हूँ। बहुत लंबा जंगल है भाई। अब मैं 70-80 पे चल रहा हूँ, दिख रहा होगा आपको। 70-80 पे चल रहा हूँ, तब भी कितना टाइम लग रहा है देखने निकलने में। मुझे लगता है हवा आती है, आवाज थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होगी मुझे लग रहा है, क्योंकि मुझे मेरे फेस पे हवा लग रही है, तो आपको भी प्रॉब्लम हो रही होगी। ये मंदिर मैं बता रहा था जो अंदर है यहाँ पे। जंगल से लेडीजें यहाँ पे बहुत कम करती, कहीं भी यार जंगल वाले एरिया में कहीं भी चले जाओ। जैसे हम वहाँ पे हम लोग जाते हैं, उत्तराखंड वगैरह जाते हैं, तब भी वहाँ पे लेडीज वगैरह बहुत कम करते हैं। और ये जो सामान होता है, हम लोग लकड़ियाँ वगैरह लाना या कुछ लकड़ियाँ काटना, ये सब लेडीज वगैरह काफी करते हैं काम। पहाड़ों पे तो भाई इतना इतना वजन लेके चलती है ना, तो यहाँ पे तो इंसान चल ही नहीं सकता है। तो यहाँ पे नॉर्मल चलना, हम लोग जब जाते हैं पहाड़ों की तरफ तो नॉर्मल चलने में इतनी दिक्कत होती है, ठीक है। तो वो लोग तो सामान लेके चलते हैं, तो फिर कितनी दिक्कत होगी होती है आप समझो। धीरे धीरे आदत पड़ जाती है। जैसे कि हम अभी पीछे वहां पे गए थे, हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा गए थे, श्री हेमकुंड साहिब। तो वहां पे बंदे को बंदा बैठा के लेके जा रहा भाई। तो ये समझ सकते हो, खाली चलना। हम लोगों की तो वीडियो देखा होगा पीछे, अगर नहीं तो मैं नीचे डाल दूंगा उसको, वीडियो आप चेक कर सकते हो। उसमें देखो हम लोग पैदल चलने में इतनी दिक्कत हो रही थी, बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही थी पैदल चलने में। और ये लोग तो है कि बंदे को बैठाल के जब चलते हैं तो फिर तो और भी ज्यादा दिक्कत होगी। तो यहाँ से जो ये सीधा रोड जाता है, पीलीभीत के लिए रोड जाता है, और इधर साइड में शाहजहांपुर की तरफ जाता है। तो हमें शाहजहांपुर की तरफ मुड़ना है यहाँ से। एक बार मुझे पता नहीं था, पहली बार मैं जब आया था तो बहुत कम पता था, तो मैं सीधा निकल गया था। और यहाँ पे शाहजहांपुर की तरफ जाना है तो इधर जाना पड़ेगा। तो हाथ भी दे देते हैं एक बार। शायद 78 किलोमीटर आई थिंक शाहजहांपुर यहाँ से। कितनी देर में पहुंचेंगे? लगभग रोड पे जब चलाता हूँ मैं तो ऐसे ही हुआ होगा। 35 या साढ़े साढ़े 11 मान लो, 11:30 बजे हम लोग चले थे, ऐसा मान लो। मैं गाने में पता नहीं कौन सा गाना कहाँ पे जोड़ देता हूँ। मैं आगे गा रहा हूँ, तुझे देखा तो ये जाना था, मैं उसके आगे गा रहा हूँ कहाँ से कहाँ ले चले हम, क्या बोल रहे हैं हम, कुछ समझ नहीं आ रहा मैं कौन सा गाना गा रहा हूँ। भाई गाड़ी कभी भी चलाओ, ज्यादा तेज नहीं चलानी चाहिए। मैं चलाता हूँ ज्यादा स्पीड में नहीं, नॉर्मल स्पीड में चला रहा हूँ, ठीक है। इतनी स्पीड मतलब मुझे पता है कि जितनी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ मैं उतनी ही चलाता हूँ, ज्यादा भी नहीं। क्योंकि यहाँ पे मोड़ इतने ज्यादा खतरनाक है ना, बहुत ज्यादा मोड़ खतरनाक है। अभी आपने देखा तो होगा गाड़ी मेरी कितने पे थी और कितने पे लानी पड़ी मुझे। ये इस साइड में बहानपुर, मुझे भी पता नहीं है, तीर लगे हुए इसलिए बता रहा हूँ मैं, दिखा हुआ है। भाई इंडिकेटर तो दे दो कम से कम। करोड़, इसका नाम है करोड़। क्या नाम है? करोड़। इतना अच्छा नाम, गांव का नाम करोड़ है तो बंदे तो करोड़ होंगे ही फिर। जैसे गांव का नाम करोड़ पड़ा क्यों होगा, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा। हम करोड़ क्यों पड़ा होगा? करोड़ों लोग रहते होंगे यार, करोड़ कि करोड़ का गांव का नाम, करोड़पति लोग ज्यादा होंगे शायद, तभी करोड़ नाम पड़ा हुआ है। तो यहाँ से हमें पहुंचना है गजरोला, गजरोला से पहुंचना है कहाँ कहाँ, बंदा बंदा शायद बताया था कल, बंदा पहुंचना है। उसके बाद वहां से फरीदपुर, फरीदपुर से जैतीपुर, नहीं, फरीदपुर से फतेहगंज, फतेहगंज से जैतीपुर। इस चौराहे पे आने के बाद इस चौराहे से हम लोग जाते हैं बिल्कुल सीधे आगे की तरफ निकलते हैं। ये सामने, इससे हमें जाना पड़ता है आगे की तरफ। एक और दो पूर्णपुर में आता मजा घूमने का, क्योंकि जंगल भी है, पहाड़ मतलब पहाड़ तो नहीं है, मेरे मुंह से निकल गया, क्योंकि पहाड़ मुझे बहुत ज्यादा पसंद है इसलिए निकल जाता है। जंगल भी है और पेड़ भी अच्छे अच्छे हैं, और जंगली पेड़ बहुत है यहाँ पे। अंदर जंगल में कभी अगर मौका मिला तो मैं अंदर की वीडियो जरूर दिखाऊंगा, पर मुझे डर बहुत लगता है शेर वगैरह से। एक बार मिला था पीछे वीडियो में आपने देखा होगा, हम लोगों को मिला था जब हम 4 लोग गए थे, हम, देवांश और ऋतिक और
मनु, 4 लोग गए थे तब हमें मिला था। पर भाई तो उसके बाद जब शेर मिलने के बाद अगर कोई दूसरी चीज मिलती है ना, वो भी आपको वही लगती है कि शेर ही होगा। पत्थर वगैरह भी बड़ा हो ना कुछ, तो भी शेर ही लगता है, क्योंकि पहाड़ों पे तेज आप गाड़ी चला नहीं सकते हो। आराम से वही चलेगी 40-50, अगर 2 लोग हो तो। और सामान भी होता है ना, 2 लोगों का सामान भी होता है। अगर 2 लोग नॉर्मल हो तब तो चल सकती है, वैसे 2 लोग हो, सामान वगैरह भी हाथ में है, तो मेरे हिसाब से ज्यादा तेज नहीं चल रही। अगर आप अकेले हो तो अलग बात है, आप चला सकते हो तेज, पर जब कोई दूसरा साथ में हो तो मेरा कहना यही है कि तेज मत चलाओ, उसी में फायदा है। भाई मेरा जूता तक नीचे लग रहा है, और अभी मैंने जल्दी लिया, आपको पता ही होगा। मोड़ बहुत खतरनाक है भाई।